तो यूसुफ लगाता है लड़की का क्रीम और आज हम लोग को खाना है आइसक्रीम। हाँ तो यूसुफ जानबूझ के नहीं हारना है लड़की को इम्प्रेस करने के चक्कर में। नहीं ठीक है स्टार्ट। जल्दी अब दोनों ज्यादा स्पीड से लड़की खा रही है यार। अरे वाह, दांत को नहीं परवाह करते हुए दुखा। तो आज के जो विनर है देखे मुंह कर तो चाचा आइसक्रीम खा रहे हैं, दांत चढ़ जाएगा, आराम से खाइएगा। ठीक है स्टार्ट। बड़का मुंह है चाचा का। भैंस का